बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा जी, ये मानसेरा मवेशी मंडी का व्यू है जी। ये देखें, ये आगे की साइड है, बहुत रश होती है यहाँ पे। ठीक है, छोटा माल भी यहाँ पे है, बच्चियाँ खूबसूरत। ठीक है जी, आए उनका रेट पता करते हैं, किस चीज़ का क्या क्या रेट है, जो रख के पालने वाला हो। ठीक है जी, बच्चियाँ भी और बच्चे भी मिक्स। तो ये मंडी जी मंडे वाले दिन लगती है जी। गोंदल मंडी भी मंडे वाले दिन लगती है, ये भी मंडे वाले दिन लगती है। ठीक है जी। मानसेरा अड्डे से थोड़ा सा आगे निकल के ना जी, शिनक्यारी साइड पे, तो पहले कॉलेज चौक आता है, कॉलेज दुरा उसको बोलते हैं। ठीक है जी, क्योंकि दो रास्ते हैं, इस वजह से दुरा मशहूर है, कॉलेज भी है साथ। वहाँ से उल्टे हाथ पे उगी को जो रोड मुड़ता है ना जी, वहाँ पे बमुश्किल 2-3 मिनट का रास्ता है, वहाँ पे लगती है जी, रोड के साथ। ठीक है जी, ये सब छोटा माल है, बच्चियाँ हैं। आए इनका रेट पता करते हैं, क्या क्या रेट है। बच्चियाँ जोड़िए बच्चियों के रेट जोड़ा है दो आंदा जोड़े का के रेट जोड़े का मेरे सादर है तुझी 65,000 नस्ल है ये सही वाल दी है। वो नंबर है मोबाइल दसो 0342 0342 1442 1442 962 नंबर है भाई। ठीक है, रब्ता करके आप ले सकते हैं, मज़ीद भी कंसेशन करेंगे। ये देखें, मानसेरा मवेशी मंडी का भी। ठीक हो गया, और भी पता कर लेते हैं क्या रेट इसका। 36,000 बच्ची का 36,000 मांग रहे हैं। एक ही है उसका क्या रेट तो सर यही है 36,000 उसका क्या रेट है। इसका भी 36 मांग रहे हैं। ये भी बच्ची क्या ले जी। ठीक हो, गोंदल ना गया आज उधर ना गया। ठीक है ना, आज ना गया की दाड़े लग दिया ना। ठीक है, वो नंबर है ना मोबाइल दसो है 0347 44 21 959 जी 959 रियायत भी करेंगे जी। ठीक है, ये आपके सामने अच्छी खूबसूरत चीज़ें हैं माशाअल्लाह। आए फिर और भी पता कर लेते हैं क्या क्या रेट है। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई। ठीक हो, क्या रेट 60,000 मांग रहे हैं। बच्ची जी बच्ची 60,000 की बच्ची है जी, खीरी बच्ची है। ठीक है, तो नंबर है ना मोबाइल नंबर है जी है दसो 0344 0344 63 342 मेहरबानी जी। ठीक है जी, 60,000। फिर ये हमारे एक भाई हैं, अस्सलाम वालेकुम, ये इनके पास है। ठीक हो भाई, सेहत कैसी है। ठीक हो ना, ठीक हो। अच्छा, ये इनके पास बच्चियाँ हैं जी। ठीक है ना, इन्हें तो क्या बच्चियाँ 40,000 बच्चियों का मांग रहे हैं। अच्छी माशाल्लाह खूबसूरत बच्चियाँ हैं। नंबर दसो मोबाइल 0301 53 31 820 नंबर है भाई। ठीक है, वो भी है ना। अस्सलाम वालेकुम, क्या है भाई। ठीक हो, क्या रेट है इसका। पहली का 45,000 परली का 50 फिर परलियाँ ना 45, ये 50 और इनका जी 45।
ठीक है जी, नंबर आपने सुन लिया है जी, रब्ता करके ले सकते हैं, कंसेशन भी करेंगे जी। ठीक हो गया जी, अच्छी खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह, खूबसूरत है जी। देखें बहुत अच्छी चीज़, खूबसूरत माशाल्लाह से। ठीक है जी, फतेह जंगी दनी। ठीक है जी, क्या कह रहे जी अस्सलाम वालेकुम। 60-60 हज़ार रुपया। 60-60 हज़ार मांग रहे हैं, बच्चियाँ हैं जी। ठीक है, खूबसूरत है माशाल्लाह। ये देखें, कोई नंबर है तो मोबाइल नंबर जी दसो। 0342 0342 91 91 075 075 नंबर है जी भाई का, बच्चियों का, खूबसूरत बच्चियाँ माशाल्लाह। 60-60 हज़ार मांग रहे हैं। इन्हें तो 65 65 मांग रहे हैं जी खीरे बच्चों का। ठीक है जी, ये देखें माशाल्लाह, तकरीबन 15 साल हैं, हाँ जी। 1.5 साल के ये होते हैं जी माशाल्लाह। ये देखें तकरीबन ऊपर भी पसंद। नमस्ते। अच्छा, तो पेस्ता भी खीरा है, हाँ, इसका क्या रेट है? इसका 95। इसका 95 मांग रहे हैं। ये भी खीरा बच्चा है, बड़ा है। ठीक है जी, तकरीबन दोंदा होने ही वाला है ये। ठीक हो गया जी, ये 3 है इनके पास। कोई नंबर है ना दसो। 0347 0347 93 34 93 34 509 590 नंबर है भाई का जी। ठीक है जी, मुनासिब सी कंसेशन भी करेंगे जी। खीरन सारे ऊपरले भी तो सामान दो उन्होंने लगे। अच्छा, 75 हज़ार मांग रहे हैं जी इनका। ठीक है, ये देखें माशाल्लाह से, ये आपके सामने। कोई नंबर दे दें, मोबाइल नंबर मोबाइल नंबर देखो दसो। 0313 0313 38 98 869 69। ठीक है जी, ये इनके पास हैं, ये सब रख के पालने वाला है जी, और इसमें कंसेशन भी करेंगे। ठीक है, हतमी और आखिरी रेट नहीं है। सही हो गया जी। फिर ये हैं दो, ये भी खीरे बचे हैं। क्या रेट है भाई? क्या रेट है ना? 110 जी जोड़ी का 55 मांग रहे हैं। नंबर है नहीं कोई जी? नंबर है जी 0302 0302 350 350 45 45 47 नंबर है भाई का जी। ठीक है, मुनासिब सी कंसेशन भी करेंगे। 2 हैं खीरे बच्चे हैं। ये तो नहीं पसंद है पिछला। फिर ये हैं जी 35 हज़ार मांग रहे हैं जी। भाई का नंबर नहीं है, किसी वजह से देना नहीं चाहते हैं जी। ये भी खीरे बच्चे हैं। ठीक है जी, 70 हज़ार की जोड़ी आपके सामने।